मेरी ओर से आप लोगों को प्रणाम। हमारा खांसी के वास्ते ऐसा करो तो अच्छा है, तो क्या करना है, तो क्या करिए आप जीरा और सौंफ मिश्री एक मात्रा में बराबर लेकर उसको मिक्सी में डालकर बारीक कर रख लिए। खाना खाने के बाद एक चम्मच डाल के पानी पीने से भी अच्छा है। एक दिन में 3 बार करना है। ऐसा कम से कम एक 5-6 दिन करने से भी हमको बहुत अच्छा लगता, खांसी कम होता। ऐसा कर देखिए। प्रणाम।